অনুগ্রহ করে সুরক্ষিত দূরত্ব বজায় রাখুন। Through train will be passing from platform number 3. Please keep safe distance. 3 नंबर प्लेटफॉर्म से 2 ट्रेन जाएगी। कृपया सुरक्षित दूरी बरकरार रखें। 3 नंबर प्लेटफॉर्म में 2 ट्रेन जाए। अनुग्रह করে সুরক্ষিত দূরত্ব असली स्पीड यही बा। इसको सिर बोलते हैं ना। हाँ भाई।
खूप